Hello student, welcome to the online classes. My name is Minkle Verma and आज अपन पढ़ेंगे इंग्लिश के अंदर। आज अपन किसके अंदर पढ़ेंगे? इंग्लिश के अंदर चैप्टर नंबर 7। तो आप भी बच्चों अपने फिस्टा की बुक को निकालो और मेरे साथ पढ़ो चैप्टर नंबर 7। चैप्टर नंबर 7 क्या है? लॉन्ग साउंड ऑफ वॉवल ई एंड ओ। इनको थोड़ा अपन ज्यादा देर तक पढ़ेंगे बिकॉज दो ई एक साथ आई है। कैसे? ई ओ, ऐसे आपको इन्हें रीड करना है। देखो यहाँ पर कुछ एग्जांपल्स दे रखे हैं रीड अलॉट के अंदर। आप भी अपनी बुक के अंदर देख सकते हो ये। चलो आप अपनी फिस्टा बुक में देखो चैप्टर नंबर 7 रीड अलॉट। इसमें आप देखोगे यहाँ पर लिखा हुआ है शिप। इसमें ई 2 बार रिपीट हुई है। ई कितनी बार है यहाँ पर? ई 2 बार। सो अपन ई को कैसे पढ़ेंगे? थोड़ा तेज, इस तरीके से ई। तो कैसे? शिप, ग्रीन, क्वीन, जेप। यहाँ पर क्या हो रहा है? ई साउंड पर थोड़ा जोर पड़ रहा है बिकॉज यहाँ पर ई एक बार फिर से रिपीट हुई है ई के साथ में। तो ये कौन सा साउंड है? ये वोवल का ई साउंड है जो अपन को थोड़ा ज्यादा देर तक सुनाई देता है। जैसे आप इन्हें पढ़ सकते हो, रीड कर सकते हो मेरे साथ। रिवाइज करो, फिर से अपन इसे रीड करते हैं। शेप, ग्रीन, क्वीन, जेप। अब आप आगे देखोगे यहाँ पर कुछ और एग्जांपल्स दे रखे हैं ई के रीड अलॉट के अंदर। यहाँ पर क्या है? ई को फिर से यहाँ पर क्या हुआ है? ई 2 बार रिपीट हुई है। एक बार तो ई आई है, उसके साथ एक और बार ई आई है। तो क्या हो गया? यहाँ पर 2 बार ई आ रही है। तो क्या होगा? ई का साउंड थोड़ा बढ़ जाएगा। किस तरीके से? ई इस तरीके जैसे यहाँ पर देखो ट्री। क्या है यहाँ पर? ट्री। आप पढ़ो, आप मेरे साथ रीड करो इसे। ट्री बिकॉज यहाँ पर 2 ई है। आगे देखो शेड। यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर आ गया है वॉवल का कौन सा? वॉवल आ गया है यहाँ पर ओ। यहाँ पर ओ साउंड सुनाई देगा आपको क्योंकि यहाँ पर आए हैं 2 ओ। सो यहाँ पर क्या होगा? ओ भी थोड़ा ज्यादा देर तक लंबा चलेगा। जैसे कि स्कूल, ओ आया है यहाँ पर। यहाँ पर देखो मून, रूफ, कूल, स्पून, फूड। अब अपन इनका मतलब देखते हैं। जैसे कि यहाँ पर क्या है? शिप, भेड़। आगे देखो ग्रीन, ग्रीन कलर हो सकता है कोई भी, तो ग्रीन। क्वीन का मतलब आप सभी जानते हो, क्वीन का मतलब होता है रानी। और जिप में तो आप सभी बैठते हो, सवारी करते हो। जब आप घूमने जाते हो तो जिप का यूज करते हो, तो जिप। यहाँ पर देखो ट्री, ट्री का मतलब आप अच्छे से जानते हो बच्चों। ट्री का मतलब होता है पेड़। शिड, शिड का मतलब बीज और या फिर रूफ से मतलब है इसका मतलब। ओके, आगे देखो स्कूल। स्कूल में आप बच्चों रोज जाते हो, डेली पढ़ने जाते हो। कहाँ जाते हो? स्कूल में। तो बोलो स्कूल। मून, मून सभी बच्चों का फेवरेट होता है। जब बच्चे सोते हैं रात को तो रात को टेरेस पे जाके किसे देखते हैं? मून को। और मून को बच्चे क्या बोलते हैं? चंदा मामा भी बोलते हैं। सो आप पढ़ो फिर से मून। इसमें ओ साउंड है, ओ वॉवल आया है और ओ 2 बार रिपीट हुआ है। आगे देखो रूफ, रूफ का मतलब होता है छत। आप रूफ पर क्या करते हो? आप काइट उड़ाते हो, पतंग उड़ाते हो रूफ पर। तो यहाँ पर भी ओ साउंड आया है और ओ क्या हुआ है? एक बार फिर से रिपीट हुआ है यहाँ पर ओ। सो ओ को अपन थोड़ा स्ट्रेस देके पढ़ेंगे, थोड़ा ज्यादा खींच कर पढ़ेंगे इसे। आगे देखो कोल्ड, कोल्ड का मतलब होता है ठंडा। यहाँ पर एक कोल्ड ड्रिंक दी गई है। कोल्ड ड्रिंक बच्चे हमेशा पीते रहते हैं तो कोल्ड ड्रिंक के बारे में वो अच्छे से जानते हैं। नेक्स्ट देखो यहाँ पर दे रखा है स्पून। स्पून का आप यूज करते हो जब आप अपना टिफिन लेकर जाते हो। लंच बॉक्स के साथ क्या लेके जाते हो? स्पून। और स्पून से आप मिल्क पीते हो। और कोई भी घर की चीज हो जिसे आप हाथ से खाना नहीं पसंद करोगे तो उसके लिए क्या यूज करोगे? स्पून यूज करोगे। नेक्स्ट देखो फूड। फूड का मतलब होता है खाना। खाने के बिना अपन जिंदा नहीं रह सकते और खाना खाना हमारी आवश्यकता है।
तो यहाँ पर क्या है, फूड। नीचे देखो दे रखा है जू। बच्चे जू घूमने जाते हैं। जू में क्या होते हैं, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनिमल्स होते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखो ये छोटे से दो बच्चे खड़े हैं, शायद अपने पेरेंट्स के साथ या फिर ये अपने टीचर के साथ आए हैं, क्योंकि इन्होंने यूनिफॉर्म पहन रखी है। सो अपने ये टीचर के साथ कहाँ आए हैं, जू में घूमने। यहाँ पर आपको एनिमल्स भी दिखाई दे रहे होंगे, एलिफेंट, लॉयन, जिराफ और यहाँ पर ज़ेब्रा भी है। सो ये बच्चे क्या कर रहे हैं, जू में जो भी एनिमल्स हैं उन्हें देख रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं। सो अपन ने क्या पढ़ा है आज, अपन ने पढ़ा है लॉन्ग साउंड। लॉन्ग का मतलब लंबा साउंड चलता है, जैसे कि यहाँ पर बता रखा है ई एंड ओ के बारे में। या देखो रीड अलॉट में आप इन्हें बार बार पढ़िए, इन्हें रिवाइज कीजिए, क्योंकि आपको इन्हें सीखना जरूरी है। हमने पिछली क्लासेस में वॉवल ए, ई, आई, ओ और यू के साउंड को पढ़ा था। सो आज अपन ने क्या पढ़ा, लॉन्ग साउंड ऑफ वॉवल ई एंड ओ, ई एंड ओ। ये थोड़ा लॉन्ग साउंड करते हैं। ओके, आप इन्हें बार बार रीड करिए, इन्हें रिवाइज करिए। तब तक के लिए गाइस थैंक यू।